नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर जिसका नाम है आपकी सेहत, जहां हम बात करते हैं आपकी यानी आम लोगों की सेहत से जुड़ी समस्याओं के समाधान के बारे में और जहां हमारा प्रयास रहता है कि कैसे आप घर बैठे आयुर्वेदिक और घरेलू तरीकों को अपनाकर अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी कड़ी में आज हम आपको बताने वाले हैं एक खास आयुर्वेदिक और घरेलू नुस्खे के बारे में, जिसकी सहायता से आप एक रात में बुरी से बुरी खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि अगर किसी व्यक्ति को खांसी होती है तो उस व्यक्ति का मन किसी भी कार्य में नहीं लगता है और ऊपर से अगर आपको लगातार खांसी हो रही है तो आप सो भी नहीं सकते हैं। खांसी की समस्या आमतौर पर बच्चों में सबसे ज़्यादा पाई जाती है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम बेहद ही कमज़ोर होता है। ऐसे में माँ बाप बच्चों को कफ सिरप पिला देते हैं। आमतौर पर 90% लोगों का मानना है कि कफ सिरप ही खांसी का सबसे बड़ा तोड़ है, परंतु ऐसा नहीं है, बल्कि ये फार्मेसी और दवाई बनाने वाली कंपनियां आपको अपने एडवर्टाइजमेंट दिखाकर ऐसा सोचने पर मजबूर कर देते हैं। वे यह कभी नहीं बताते कि इनके इस्तेमाल से साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। इन दवाओं के अधिक इस्तेमाल से आप सरदर्द, माइग्रेन, नींद न आने की बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों आयुर्वेदिक और घरेलू इलाज करना ही सबसे बेहतर रहता है। तो आइए दोस्तों अब बात करते हैं उस उपाय के बारे में। सामग्री: 1 चम्मच ताज़ा अदरक या अदरक का पाउडर, जैतून का तेल, शहद, आटा, नैपकिन व चिपकाने वाली टेप। इस्तेमाल में लाने की विधि: सबसे पहले शहद और आटे के मिश्रण को अच्छे से मिलाएं। उसके बाद उसमें कुछ मात्रा जैतून के तेल की डालें और फिर उसमें अदरक डालें। अब इसे अच्छे से मिलाएं। अब इस मिश्रण को नैपकिन में डालकर रोगी की छाती पर लगा दें और उसे टेप से चिपका दें। अगर आपने यह नुस्खा एक बच्चे के लिए तैयार किया है तो 3 घंटे बाद यह नैपकिन हटा लें। इसके अलावा एडल्ट रात भर इसे अपनी छाती से चिपके रहने दे सकते हैं, पर ध्यान रखें कि इसे लगाने पर ज़्यादा पसीना आता है। तो दोस्तों, इसी के साथ हम ये आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और ऐसे ही नए नए आयुर्वेदिक और घरेलू नुस्खों को जानते रहने के लिए हमें अभी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।